किसान के पास एक भैंस होती है और दादी के पास एक गाय होती है। दादी की गाय बहुत सारा नारियल पानी देती थी और किसान की भैंस कुछ नहीं देती थी, तो दादी किसान का मजाक उड़ाती है। किसान आम के बगीचे से ट्रैक्टर में आम भरकर ले आता है और भैंस को सारे आम खिला देते हैं। भैंस आम खाकर बहुत सारा आम का जूस देती है, तो दादी जलने लगती है और अपनी गाय को अधिक नारियल पानी देने वाली दवा पिला देती है। अब गाय बिल्कुल नारियल पानी नहीं देती है, तो दादी रोने लगती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं।